हेलो फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं बेंटिलेक्स एलएस सिरप के बारे में। जो कि इसकी कॉम्बिनेशन की बात करें तो लीवोसल्बुटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गोइफेनेसिन कॉम्बिनेशन मिला हुआ है। बेंटिलेक्स एलएस सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज में किया जाता है। यह नाक, श्वसन नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे बलगम को बाहर निकलना आसान हो जाता है। यह नाक बहने, छींकने, खुजली और आंखों से पानी निकलने की समस्या में भी राहत देता है। इसका इस्तेमाल आप 10 ml सुबह और 10 ml शाम को ले सकते हैं, खाना खाने के बाद एडल्ट डोज में। अगर हमारी वीडियो में आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड में शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।